हे गाइस, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि स्लाइम एक्टिवेटर कैसे बनाते हैं। इसके लिए आपको जस्ट 3 इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो वैसे तो मैंने अपने स्लाइम एक्टिवेटर को इस बॉटल के अंदर ट्रांसफ़र कर लिया है, बिकॉज कि यही एक ऐसी बॉटल थी तो मेरे को बहुत सही लगी थी। एंड गाइस, ये स्लाइम एक्टिवेटर वर्क भी करता है। स्लाइम एक्टिवेटर बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा पानी। आप टैप वाटर भी यूज़ कर सकते हो। तो ये रहा मेरा टैप वाटर और अब मेरे को इसके अंदर डालना है। वैसे मैं इसको सर एक बार धुल के ले आती हूँ। गैस तो मैं इसको धुल के ले आई हूँ और अब मेरे को डालना है इसके अंदर पानी। अब हमको चाहिए होगा सॉल्ट। गैस वैसे आप वाइट सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हो, बट मेरे घर पे पिंक सॉल्ट आता है तो मैं पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ। मैंने थोड़ा सा और लेकर डाल दिया है और अब मेरे को इसको मिक्स करना है जब तक कि इसके अंदर डिज़ोल्व ना हो जाए। गैस तो इसको पहले मिक्स कर लेते हैं। तो लेट्स मिक्स इट। वैसे ये थोड़ा सा तो मेरे को ऐसा लग रहा है डिज़ोल्व हो गया है। अब मेरा जो लास्ट जो थिंग है वो है डिटर्जेंट। आप वैसे कोई सा भी डिटर्जेंट यूज़ कर सकते हो। मैं तो इस टाइम में सर्फ एक्सेल यूज़ कर रही हूँ। तो गाइस लेट्स पोर सम। मैं बस इसको मिक्स करके डाल रही हूँ। पहले तो थोड़ा इसको स्टेयर कर लेंगे। एंड हाँ गाइस, मैं आपको एक ट्यूटोरियल भी देने वाली हूँ स्लाइम बनाने का, और मैं इसी एक्टिवेटर यूज़ करने वाली हूँ। एंड मैंने वैसे कल ट्राई किया था ये एक्टिवेटर वाली ट्रिक, और ये एक्चुअल में वर्क कर रहा था। इससे पहले मैं बहुत सारी ट्रिक करती थी, मतलब लाइक मैं कभी इसके अंदर लोशन वगैरह डालूँ, बट वो कभी होता नहीं था। आज स्लाइम एक्टिवेटर इज रेडी। चलो गाइस, तो इस स्लाइम एक्टिवेटर को इस बॉटल के अंदर डालते हैं। गाइस तो मेरा स्लाइम एक्टिवेटर जो रेडी है,